तो गाइस आज हमने इस हेलीकॉप्टर को कंप्लीट कर दिया है इस तरीके का। आप देख सकते हैं मैनुअल में दो चीज़ें बनाई गई है, प्लेन और एक हेलीकॉप्टर। तो इसमें से हमने ये हेलीकॉप्टर बना के तैयार कर दिया है। तो ऐसे ऐसे इसको बनाना था। आप देख सकते हैं कैसे। पहले हमने इस स्टेप को करके आपको बताया था, फिर बाकी सारी स्टेप भी हमने कर ली है। तो इस तरीका का कुछ रिजल्ट आया है। ऐसा हेलीकॉप्टर हमारा बना है जिसका पीछे वाला फिन भी घूमता है, वो भी बहुत तेज स्पीड से, ऐसे, और आगे वाला भी। तो गाइस ये था हमारा हेलीकॉप्टर। अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। हम मिलते हैं इसके अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।